Good afternoon, ma'am. Okay. So you all must have enjoyed your Dashera break, huh? And how many of you have worked on your social health during Dashera break? Relations ko strong kiya, apne bond ko strong kiya. Raise your hand if you have done it. Raise your hand if you worked on your social health. Okay, Shan has worked, Yash has worked, Anvesha, Yog. That's nice. Zara, Manasvi, Jandi, Harshal. Wow, many of you. That's amazing. It's okay. Now, during Diwali break, you'll get more opportunity for it. Okay, so strengthen your social bonds further and remember to follow your dining etiquettes. Now, we have done in the few of the classes, we have covered social health and we have covered mental health, under which we have paid attention to more of emotional health. Okay. Now, anyone remembers ki hum kaun se health ke aspect mein bache hain? Kaun sa health bacha hai ab hamara discuss karne wala? Anyone remembers? Yes, Harshit. Okay, Ishan. Ma'am, it's mental health. Mental health to hum kar chuke hain. जिसमें हमने फीलिंग्स के बारे में किया था आपने, और सोशल हेल्थ भी हम कर चुके हैं, तो क्या बचा है, याद है किसी को? सोशल हेल्थ रिलेशंस पे था, मेंटल हेल्थ माइंड में था, हमारा माइंड का हेल्थ था, क्या बचा है आप हेल्थ में? यस सुजैरा, मैम हेल्दी ईटिंग, सो इट विल बी द पार्ट ऑफ विच हेल्थ मैम? Ma'am, our diet health. No, it's not diet health. Diet is what you take in. Okay. Okay. I'll tell you. It's called as physical health. Yaad hai? Physical health, right. So, ab physical health mein aapko kya lagta hai? Hum kya sikhenge? What will, yeah, physical health ka kya meaning hota hai? What do we mean by physical health? Anyone who would like to guess? मेंटल हेल्थ हमारे माइंड इमोशंस फीलिंग्स हो गए, राइट, हमारे थॉट्स हो गए, सोशल हेल्थ हमारे रिलेशंस हो गए, फिजिकल हेल्थ क्या हुआ फिर? यश, मैम हमारे बॉडी की हेल्थ, राइट, द हेल्थ ऑफ आवर बॉडी, वेदर आवर बॉडी इज फिजिकली हेल्दी, फिजिकली फिट, ओके, सो देन वी कॉल देन वी आर टॉकिंग अबाउट आवर फिजिकल हेल्थ. Okay, so recalling the meaning of physical health, let's find out by a checklist ki hum log super kids hain ya nahi hain, theek hai? So super kids means whether we are physically healthy or not. Are you all willing to find that out? Are you ready to attempt that quiz? Okay, so what we'll be doing is, I will share 8 points with you, ठीक है? 8 behaviors या 8 actions. आपने अपने आप को हर action में marks देने हैं, यानी कि score करना है, ठीक है? जैसे आपकी ma'am अगर आपको fill in the blanks देती है question, तो उसमें अगर ma'am ने A B C D part दिया है, तो fill in the blanks 4 marks के हुए ना, because A is for 1 mark, B is for 2 mark, 1 mark, C again 1 mark and D again 1 mark, so 1-1 for each, right? So we call it 4 marks ka. Similarly, यहाँ 8 points हैं. आप अपने आप को 8 points के लिए marks दोगे या scores दोगे, but आप 1 से 5 के बीच में दोगे. तो यानी अगर आपको action, for example, अगर मैं एक action का example दूँ, I dance every day for 30 minutes. ये हमारा action या behavior है, right? That I dance every day for 30 minutes. तो अगर मैं ये rose करती हूँ, तो मैं अपने आप को 5 दूँगी. अगर मैं रोज नहीं करती बट हमेशा तो नहीं बट बहुत बार करती हूँ, तो मोस्टली आई विल गिव 4, ठीक है? अगर मैं कभी करती हूँ कभी नहीं करती, यानी 50-50, तो मैं अपने आप को 3 दूंगी. अगर मैं कम करती हूँ तो मैं अपने आप को 2 दूंगी, और अगर मैं बिल्कुल ना के बराबर या बहुत ही कम करती हूँ, बहुत ही रेयर करती हूँ, तो मैं अपने आप को 1 दूंगी. सो 5
always, 4 mostly, 3 moderately, yes, somewhat 50-50, 2 is when you say rarely, and 1 is seldom. Clear? हम सबको समझ आया हमने कैसे अपने आप को देने हैं मार्क्स. तो हम अपने आप को 1 से 5 में से मार्क्स देंगे हर बिहेवियर के लिए. राइट, क्लियर. तो अब आपको अपने पास मार्क्स लिखने के लिए कोई शीट या रफ नोटबुक चाहिए होगी. सो प्लीज कीप इट विद यू हैंडी. आई विल शेयर द स्क्रीन इन द मीन टाइम. Okay. So be honest to yourself, क्योंकि ये आप अपने लिए कर रहे हो. आपको मुझे नहीं बताने मार्क्स, ना किसी और को बताने हैं कि आपने क्या स्कोर किया. So please be honest in giving yourself score. So I'll just remind you, 5 always, 4 mostly, 3 somewhat 50-50, 2 rarely, and 1 seldom. Okay. So the first one, I get about 8 hours of sleep each night. मैं रोज रात को 8 घंटे सोती हूँ या सोता हूँ. ओके, तो अगर आप रोज फॉलो करते हो तो 5, मोस्टली करते हो तो 4, कभी करते हो कभी नहीं करते तो 3, कम करते हो ऐसे तो 2, एंड इफ इट्स नियरली टू 0 देन 1. सो प्लीज गिव योरसेल्फ स्कोर फॉर द फर्स्ट वन, एंड आफ्टर यू हैव गिवन द स्कोर जस्ट गिव मी अ थम्स अप सो दैट आई नो यू आर प्रिपेयर्ड. आपने स्टेटमेंट्स नहीं लिखने, आपने सिर्फ अपने आप को स्कोर देना है. ओके, हर्षित हैज डन. यस योग. मैं, मुझे ये बताना था कि मैं एक बार रात को सिर्फ 4 आवर्स सोया था. एक्सीमेंट मुझे वो हो रही थी, बहुत ज्यादा फिकर हो रही थी. ओके, बट दैट वाज फॉर जस्ट वन नाइट ना. अदरवाइज मैम ने, मैं पूरे 1 वीक में सो पाया था ढंग से. ओके, बट दैट वाज बिकॉज़ ऑफ सम प्रॉब्लम, राइट? यस मैम. सो यू कैन एलिमिनेट दैट फैक्टर. ओके मैम. ठीक है, उसके अलावा देखो. ओके, नाउ लेट्स मूव ऑन टू द B1. आई डू सम फॉर्म ऑफ एक्सरसाइज एवरी डे एटलीस्ट फॉर 30 मिनट्स. अब वो एक्सरसाइज आपकी डांसिंग, योगा, playing cricket, या फिर if you play football, basketball, any sports, cycling, dancing, running, jogging, whatever you can think of, minimum 30 minutes है. 30 minutes से कम नहीं होना चाहिए, 30 minutes से ज्यादा हो सकता है. Okay? Fine? तो अगर आप रोज करते हो तो 5, mostly करते हो तो 4, कभी करते हो कभी नहीं तो 3, if you do it rarely then 2, and equivalent to 0, it's 1. So give yourself score. Chalo, let's go to third one now. I keep myself clean and germ free. Okay, so 5 always, 4 mostly, 3 50-50, 2 rarely, and 1 seldom. So give yourself score.
Okay, D, I eat nutritious meals and snacks every day, having grains, pulses, dairy products, fruits and vegetables. आप हर रोज जो मील्स खाते हो उसमें कोई ना कोई ग्रेन होता है. ग्रेन में आपका राइस, वीट या फिर बाजरा या फिर मिलेट्स या फिर आपके कॉर्न्स, दीज ऑल कम. ओके, डेरी पल्सेस में दाल आती है, डेरी प्रोडक्ट्स, मिल्क, कर्ड, एनी मिल्क प्रोडक्ट एंड फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स. तो हर रोज इनमें से आप जरूर कुछ ना कुछ खाते हो. So, 5, always 4, mostly 3, 50-50, 2, rarely and 1 cell. After that, we move on to E. I avoid eating junk on regular basis. Regular basis, yani roz khana ya ek din chhod ke khana. Okay? So, aap avoid karte ho junk food roz khana ya alternate days pe khana. To agar aap hamesha avoid karte ho, to 5. Kabhi kabhi... बहुत बार करते हो तो 4, कभी कभी करते हो that's 50-50, so 3. अगर आप बहुत कम अवॉइड करते हो तो 2, और ऑलमोस्ट ना के बराबर आप हर रोज जंक खाते ही हो तो आप 1 लिखोगे, which also includes your chips packet and all, by the way. So remember that also. Then F, I take care of my safety while playing sports and cycling. तो जब आप कोई भी स्पोर्ट खेल रहे हो या साइकिलिंग कर रहे हो तो आप सेफ्टी रूल्स का ध्यान रख रहे हो. ओके, सो सेफ्टी का, सॉरी, अपनी ध्यान रख रहे हो, नॉट रूल्स राइट नाउ, सेफ्टी का, कि आप ध्यान से खेलो, आपको हर्ट ना हो, किसी और को हर्ट ना हो. और कुछ स्पोर्ट्स में होता है ना कि आपको स्पेशल प्रिवेंटिव मेजर्स लेने पड़ते हैं, जैसे कि क्रिकेट में यू नीड योर नी पैड्स और नी कवर्स, ताकि हमारे नीज कवर्ड रहें. सिमिलरली फुटबॉल वगैरह में you need that head cover. तो आप उस safety का भी ध्यान रखते हो, right? So 5 most always, 4 mostly, 3 50-50, 2 rarely and 1 seldom. And then G, safety rules. हर game में जो safety rules होते हैं आप वो follow करते हो या नहीं जब आप games खेलते हो, score yourself accordingly. So 5 always, 4 mostly, 3 50-50, 2 rarely and 1 seldom. And H, I try to make choices that keeps me and others around me happy. So, मैं वो choices prefer करती हूँ लेना या लेनी जिससे मैं भी खुश रहूँ और बाकी सब भी खुश रहें. So, when I take a decision in a way कि I am also happy with it and others are also happy. ये नहीं कि सिर्फ मैं खुश हूँ या वो खुश हैं, हम सब खुश हैं. So, it's a win-win situation. So, score yourself accordingly. 5, always. 4, mostly. 3, 50-50. 2, rarely and 1 seldom. Once you have done, just do the total. आप अपने सारे 8 points का total करोगे. Okay? So for example, अगर मैंने अपने आपको A में 4 दिया और B में let's say फिर से 4 दिया, तो 4 plus 4, 8. अब मैंने C में अपने आपको 5 दिया, तो 8 plus 5, 13. सिमिलरली अगर मैंने D में अपने आप को अगेन 4 दिया, तो 13 plus 4, 17. ओके, तो इस तरीके से आप सारे 8 का टोटल करके अपने पास लिखोगे. Naksh, are you doing the work? I don't see you writing and doing anything. Next, what's your score? Ma'am, 8. Sirf 8 hai. Aapne apne aapko 1-1 marks kiye sabne. Yes, Naksh? हमने सब में 5-5 मार्क्स दिए हैं. सब में 5-5 दिए हैं. सारे काउंटिंग करके बताइए मुझे. हाँ जी, सारे काउंटिंग कर करके बताइए मुझे. तो 5 जरा 8 बार काउंट करके मुझे बताना, टोटल 8 आता है. व्हाट इज 5 प्लस 5? 10. 10 प्लस 5?
अब 5 8 जा कितना होता है मेरे को मल्टीप्लिकेशन में बताना. प्लीज डू द टोटल, डू द टोटल. यस आदित्य, मेरे में 35 आया है. ओके यू स्कोर 35. यस यस मैम, मैं 27 है. ओके हुजैरा. यस मैम. मैम आई एम डूइंग, मैम 2 मिनट्स बस. ओके पूर्णिमा. Mm-hmm. Okay, I'll just share what your scores mean. Okay. अगर आपका स्कोर 32 से 40 के बीच में है then bravo, you are taking excellent care of your physical health. Okay. अगर आपका स्कोर 24 से 31 है then it's a good score that you are putting in effort for your mental health, for your physical health. अगर आपका स्कोर 16 से 23 आया है तो आप एफर्ट डाल रहे हो बट वो कम है, आपको थोड़ा और ज्यादा एफर्ट डालना चाहिए फॉर योर हेल्थ. ओके बट अगर आपका स्कोर 16 से कम है देन इन दैट केस पीपल गेट अप एंड स्टार्ट वर्किंग बिकॉज यू आर नॉट टेकिंग केयर ऑफ योर फिजिकल हेल्थ. ओके राइट, सो ऑल दोस पीपल हु कम इनटू द कैटेगरी ऑफ ब्रावो एंड अमेजिंग, इट्स अमेजिंग यू आर डूइंग गुड वर्क फॉर योर फिजिकल हेल्थ, सो यू कैन क्लैप फॉर योरसेल्फ. ओके so you are super kids in that case, right? If your score is from 24 to 40, तो अगर आपका स्कोर 24 से 40 के बीच में आता है तो आप ऑलरेडी सुपर किड्स हो, राइट? यस आदित्य. यस मैम. यू वांट टू से समथिंग, यू वर रेजिंग योर हैंड. नो मैम. ओके यू मैन यू टू मैन. यस अन्वेषा. My score is 37. Okay, that's a good score again. Right. So people, now let's try and understand कि हम अपनी physical health का ध्यान रख कैसे सकते हैं, क्या कर सकते हैं हम अपनी physical health का ध्यान रखने के लिए. Who would like to give it a try? What do you do to keep your physical health in shape or in place? Okay, Yog. Ma'am, eating vegetables, fruits, and to try and running and playing something games. Okay, by eating fruits, vegetables, and running and playing some games. Okay. Anyone else wants to add on anything? और क्या कर सकते हैं हम अपनी physical health के लिए? वेदांत. मैम. यस युग. मैम मेरा फिजिकल में 31 आया है. ओके नाइस. वेदांत प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ. व्हाट डू यू डू फॉर योर फिजिकल हेल्थ, या हम क्या कर सकते हैं अपनी फिजिकल हेल्थ के लिए सो दैट वी आर हेल्दी फिजिकली, व्हाट कैन वी डू टू मेंटेन आवर फिजिकल हेल्थ? मैम हेल्थ के लिए मैम हेल्थ के लिए मैम हमें वेजिटेबल्स खाने चाहिए. ओके और क्या करना चाहिए? और मैम हमें पार्क में जाके रोज रन करना चाहिए सुबह. ओके हमें रनिंग करनी चाहिए रोज, राइट? मैम कितने बताने हैं? इट्स अप टू यू एज यू कैन थिंक ऑफ. मैम जितने बताने बता सकते हैं. हाँ जी
Think Vedant, I'll get back. Okay. Krisha? Ma'am, eating balanced diet and playing, ma'am. Okay, what is balanced diet? Something Anna eating balanced diet. Balanced diet ka kya meaning hua? Ma'am, foods, vegetable, pulses, etc. Okay. Okay. All right, Manasvi. Ma'am, my courses, my marks is 39. Okay. How do you take care of your physical health? Ma'am, I eat nutritious food. I do exercise daily and I join my class. Okay. And I keep clean myself and germs free. Okay, you keep yourself clean and germs free as well. Okay. Anvesha? Ma'am, we should not eat junk food. Ma'am, we should walking. Ma'am, we should playing. And ma'am, we should eating healthy food like pulses, vegetables, fruits, salad. Cucumber. Right. And ma'am, we should... Ma'am... Ma'am, we should don't eat pizza, burger, french fries. Okay. We should avoid eating pizzas, burgers and french fries. Yes, ma'am. Okay. Anything else you want to add on, Anvesha? Ma'am, get up early in the morning. Very true. And for getting up early in the morning, we should also sleep early in the night, right? So it means we should take proper sleep. Because if your sleep is not complete, have you ever observed that you are so irritated, you don't want to do anything, you don't want to do anything, you feel lazy, right? So physical health will be affected if we will get late and sleep late. Yes, ma'am. Very true. Okay. So apart from this, I'll just add one more point. Definitely, we all know ki hume junk vagera avoid karna chahiye. We should eat nutritious food. We should definitely do some form of exercise. And it is also important to eat on timely basis. Aapko apni har meal on time leni chahiye. Ye nahi ki aapne breakfast to subah 8 o'clock le liya aur lunch hum evening mein 4 o'clock le rahe. Right? Then that's wrong. Why? Because your body, when it's hungry, aapko food cravings hote hai na? हमें भूख लग रही है हमें क्रेविंग होती है ना कि भूख लग रही है तो वो सिग्नल जब हमारे ब्रेन तक जाता है ना तो ब्रेन आल्सो नोस दैट यू आर हंग्री सो व्हाट हैपेंस इज आवर स्टमक स्टार्ट्स वर्किंग हमारा स्टमक डाइजेशन में हेल्प करता है तो हमारा स्टमक डाइजेशन में फिर से हेल्प काम करना शुरू कर देता है अगर हम खाना नहीं खाएं तो भी तो उससे क्या होता है फिर हमें वो जो एसिडिटी वाला फीलिंग होता है ना बर्निंग सेंसेशन फील हो रहा है एसिडिटी लग रहा है गैस्ट्रिक प्लैटुलेंस हो रहा है वो इसी वजह से होता है सो इफ यू विल स्किप योर मील्स डेफिनेटली योर हेल्थ इज गेटिंग अफेक्टेड बिकॉज योर स्टमक विल स्टिल वर्क क्योंकि हमारे ब्रेन के पास सिग्नल है कि बॉडी को भूख लग रही है तो अगर आप टाइमली बेसिस पे नहीं खाओगे तो डेफिनेटली द फिजिकल हेल्थ गेट्स अफेक्टेड ओके नाउ आई विल शेयर वन विद यू ऑन फिजिकल हेल्थ एंड देन लेट्स हैव अ डिस्कशन अराउंड इट Okay, you all can see the video. Just show me a thumbs up. Can we all see the video? Please give me a thumbs up. Okay, Manasvi. Manasvi, it was audible. Okay, Yug is also there and Trisha, right. Okay, fine. Thank you. Ayusha's mischief had stopped at a certain age. The amount of mischief he would do in a day was the
amount of snacks he would eat sitting at home. Even the smell of food from far away would catch his attention. In fact, he would sometimes steal his sister's favorite chocolates. But during games, he would find an excuse to avoid it. Sometimes it was a headache, and other times a gray cloud was enough to just say no. Ayush's constant excuses irritated everyone, and his friends lost all hope. His parents tried everything possible, but it failed. But Ayush hated going out to play. One day, as Ayush was playing on his mobile, Rahul was calling him for a game. Ayush, come fast! We have a match with the other society boys! Ayush! Just then, his sister opened the door. What, Fatty? What excuse do you have today? Oh, my legs are itching. Get me some snacks now. Why don't you get it yourself? You look like a football too. Ayush, I told you to clean your room. Mummy, if on Sunday I can't take a break, then will you give me a break during studies? I wish your feet move the way your mouth does. Constantly finding excuses. You can go and play outside instead of using your mobile and computer. Mommy, leave me alone. My stomach is itching. Ayush started switching from channel to channel on his television. So looking at this story, what do you think are the reasons for us not being healthy? Our physical health, खराब होने के क्या क्या रीजन हो सकते हैं? Who would like to share? Jazz, unmute. Yes, ma'am. Yes, Jazz. क्या रीजन हो सकते हैं फिजिकल हेल्थ खराब होने के? हमें जंक फूड खाने से होती है, डेफिनेटली है. और क्या रीजन होता है आपके स्टोरी में? और क्या रीजन देखा? हमें बाहर खेलने जाना चाहिए और बैठा रहता है. वेरी ट्रू. वो बैठा रहता था. ग्रेट. ओके. हर्षित, प्लीज अनम्यूट. यस मैम. यस हर्षित, व्हाट इज द रीजन फॉर आवर फिजिकल हेल्थ नॉट बीइंग गुड? क्या रीजन हो सकता है हमारी फिजिकल हेल्थ खराब होने का? मैम हम बाहर, मैम हम प्लेइंग नहीं करेंगे और मैम हम क्या कहते हैं हमारी नींद पूरी नहीं होगी एंड मैम सो ट्रू खाना खाएंगे. राइट. अगर हम ठीक से खाना नहीं खाएंगे, अगर हम कोई फिजिकल एक्टिविटी नहीं करेंगे या प्ले नहीं करेंगे, वेरी ट्रू. एंड द थर्ड वन, अगर हम प्रॉपर स्लीप भी नहीं लेंगे, देन आल्सो ग्रेट. यस इट्स करेक्ट. ओके युग. मैम वी हैव आल्सो ईट जंक फूड. ईटिंग लॉट्स ऑफ जंक फूड डेफिनेटली डिटियोरेट्स योर हेल्थ. एंड मैम वो बिल्कुल भी बाहर नहीं जाता था, इसलिए वो बिल्कुल लेजी हो चुका था. यस ही वाज बिकमिंग लेजी. सो ट्रू. और एक चीज अगर आपने स्टेटमेंट और सुनी हो स्टोरी में, उसमें उसने ये लाइन भी बोली कि वो फूड की स्मेल से भी फूड की तरफ ड्रिफ्ट हो जाता था, कि अगर उसको खाने की खुशबू आई वो खाने चला जाता था. तो इससे क्या पता चल रहा है कि वो टाइम से खा रहा है या जब उसको खाना मिल रहा है वो तभी खा रहा है ना, वो अपने टाइम से नहीं खा रहा. तो यानी वो ओवर ईट कर रहा है कि मैंने अभी एक मील खाई, थोड़ी देर बाद मैंने दोबारा से खा ली. राइट. सो यस, व्हेन यू आर नॉट ईटिंग ऑन टाइमली बेसिस, या तो आप बहुत ज्यादा खा रहे हो या आप बहुत कम खा रहे हो, तो दोनों सिचुएशंस में योर फिजिकल हेल्थ इज गेटिंग अफेक्टेड. यस कृष्णा. मैम वो लेजी इसलिए था क्योंकि मैम वो प्लेइंग नहीं करता था. मैम टीवी और
सॉरी कृष्णा, एक बार म्यूट करिए, अनम्यूट करिए, यू जस्ट गॉट म्यूटेड। या मैम को लेजी इसलिए था क्योंकि वो प्लेइंग नहीं करता था और मैम टीवी और फोन देखता था। सो डेफिनेटली, सो स्पेंडिंग टू मच टाइम ऑन स्क्रीन ऑल्सो डिटियोरेट्स योर फिजिकल हेल्थ। तो आपको लगता है कि आप जो इतना सारा टीवी देखते हैं आपको देखना चाहिए जब आपकी फिजिकल हेल्थ को अफेक्ट कर रहा है तो? और वो सिर्फ फिजिकल को ही नहीं आपकी मेंटल हेल्थ को भी अफेक्ट करता है। व्हाई? बिकॉज 30 मिनट से 1 आवर के बाद अगर आप टीवी देख रहे हो तो आपका माइंड उसमें इन्वॉल्व नहीं है, वो सिर्फ स्क्रीन चल रही है और आप देख रहे हो, राइट? एंड एज अ रिजल्ट ऑफ इट व्हाट हैपेंस, हम इरिटेट बहुत ज्यादा रहते हैं। सो व्हेन वी आर इरिटेटेड मेंटल हेल्थ इज गेटिंग अफेक्टेड, एंड एट द सेम टाइम अगर हम इरिटेटेड हैं तो हम और सबसे भी बैडली बात करेंगे, रूडली बात करेंगे, सो सोशल हेल्थ ऑल्सो गेट्स अफेक्टेड। So spending too much time on screen, not only in the form of TV, but even binge watching that we do for OTT platforms or even on phone when we play games. So this all is your screen time. Okay. Now the next question is, कि हमारे लिए क्यों important होता है अपनी physical health का ध्यान रखना? Why is it important for us? Lakshita, please unmute and answer. Yes, ma'am. Yeah, why is it important for us to maintain our physical health? Ma'am, हमें running करनी चाहिए. Why? Reason? हमें physical health का ध्यान क्यों रखना चाहिए? ये question है. Ma'am, हमें अपनी physical health का ध्यान इसीलिए रखना चाहिए क्योंकि ma'am. क्यों रखना चाहिए बताओ, क्या होगा अगर आप फिजिकल हेल्थ का ध्यान नहीं रखोगे अपनी तो? फिर मैम हमें फीवर हो जाता है, हम बीमार हो जाते हैं। वेरी ट्रू, हम बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ेंगे, राइट? और अगर हम बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ेंगे तो हमारी इम्यूनिटी कैसे होगी बॉडी की, ज्यादा होगी या कम होगी? मैम कम। और कोविड में अगर आप सबने ध्यान दिया हो, पीपल सेड दैट बिल्ड योर इम्यूनिटी, which means work on your physical health also, right? तो अगर हम बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ते हैं क्योंकि हम ठीक से नहीं खा रहे या कुछ भी है तो हमारी बॉडी इंटरनली वीक है, तो हमें कोई भी इन्फेक्शन जल्दी हो सकता है, वो फीवर हो, वो आपको कोल्ड एंड कफ हो। तो जितना जितना आप बीमार पड़ेंगे, जितना बीमार पड़ेंगे आपकी इम्यूनिटी बॉडी की उतनी ही वीक होती जाएगी। Okay, so definitely it's important for us to maintain our physical health. Okay, apart from it, Janvi? Janvi, please unmute. Okay, Ishan? Please unmute. Maria, please unmute. Rudra, unmute. Tamanna, unmute. Aditya, unmute. Yes, ma'am. Yeah, Aditya, क्यों हमारे लिए important होता है अपनी health का ध्यान रखना, physical health? ma'am, एक reason हमने समझा, बीमार हम बहुत जल्दी बीमार पड़ेंगे, हमारी immunity weak होगी, और क्या reason हो सकता है? हम जब ज्यादा जल्दी बीमार पड़ेंगे तो हमारी इम्यूनिटी लो होती जाएगी, फिर हम लेजी हो जाएंगे। वेरी ट्रू, हम लेजी हो जाते हैं, फिर अगर हम लेजी होंगे तो क्या होगा? मैम फिर हमारे कुछ काम करने में मन नहीं लगेगा। हमारा कुछ काम करने को मन नहीं लगेगा तो हम हर काम को टालते जाएंगे ना, कल कर दूंगा, शाम को कर दूंगा, अभी नहीं कर रहा,
फिर मैम जब हम काम करेंगे तो हमारा मन नहीं करेगा काम करने। हमारा काम में मन नहीं लगेगा क्योंकि हमें अंदर से ठीक नहीं लगेगा। वेरी ट्रू, राइट आदित्य। पूर्णिमा? यस मैम। या सो व्हाई इट्स इम्पोर्टेंट फॉर अस टू मेंटेन आवर फिजिकल हेल्थ मैम? मैम हम जल्दी बीमार ना हो और उससे हमारी इम्यूनिटी कम ना हो, हमें वायरल ना हो सके। वेरी ट्रू। और हम लेजी होते जाएंगे, फिर हम कोई काम नहीं करेंगे और फिर हम बैड भी बन जाएंगे। राइट। यस यू मैम, सबसे लिए तो हमारे लिए स्पोर्ट जरूरी है क्योंकि अब रनिंग जैसे हमारे पैरों की जो हड्डियां होती है उनको मजबूत करती है, पुशअप्स हमारे हाथों की हड्डियों को मजबूत करते हैं, राइटिंग हमारी फिंगर्स की एक्सरसाइज करते हैं, और जब हम रनिंग करते हैं हमारे सिर को भी आराम मिलता है जब से ठंडी हवा पड़ती है, इसलिए सबसे ज्यादा तो स्पोर्ट्स भी जरूरी होता है। राइट। तो समवेयर इफ यू सी, यस, व्हेन यू डू एक्सरसाइजेस तो हमारे हर बॉडी पार्ट के लिए कोई ना कोई एक्सरसाइज है जो उसे स्ट्रेंथन करने में हेल्प करती है। सो ऑफ कोर्स यू विल बी मोर फिजिकली एक्टिव, आप और एक्टिव रहोगे अगर आप एक्सरसाइज करोगे। अपार्ट फ्रॉम इट, जैसे सब कह रहे थे हम लेजी हो जाते हैं, जब हम लेजी हो जाते हैं ना तो हम एक्शन नहीं लेते, हम कोई काम नहीं करते, एज अ रिजल्ट ऑफ विच व्हाट हैपेंस, हमारा कॉन्फिडेंस भी कम हो जाता है। तो जब हमारा कॉन्फिडेंस कम होता जाएगा तो हम कुछ भी नहीं करेंगे, हमें ये लगेगा हम तो कुछ आता ही नहीं, मैं तो कुछ नहीं कर सकता, फिर हमारे मन में ऐसे थॉट्स आएंगे, राइट? बट अगर हम फिजिकली एक्टिव हैं तो हम अपने पे कॉन्फिडेंस रखेंगे कि हाँ मैं ये कर सकता हूँ, क्योंकि यू विल फील एनर्जेटिक, यू विल फील एक्टिव, सो यू विल बी ऑलवेज रेडी टू ट्राई थिंग्स, राइट? तो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल भी अगर हमें रेज करना है तो वन ऑफ द वेज इज डेफिनेटली टू मेंटेन योर फिजिकल हेल्थ एंड बी एक्टिव, ओके? And another important thing, जब आपकी फिजिकल हेल्थ नहीं ठीक होती तो आप इरिटेटेड भी रहते हो, आप इरिटेटेड रह रहे हो तो मेंटल हेल्थ पे भी इफेक्ट आएगा, राइट? और इरिटेटेड हो तो सबसे बात भी रूड नहीं करोगे तो सोशल हेल्थ पे भी इफेक्ट आएगा। सो सारे तरीके के हेल्थ ना इंटर रिलेटेड है, तो अगर आप एक हेल्थ का ध्यान नहीं रखोगे किसी तो बाकी दोनों पे भी इफेक्ट जाता है। So it's important for us that when we say that we have to take care of our body, we have to take care of our mind and our relations, because all three of them work together for our well-being. Hamein healthy rakhne mein tino hi zaruri hai. Okay? And before we wind up with the session, just one last statement. It is not important ki hum ki koi zyada kha raha hai ya mota hai to wo unhealthy hai. कई बार आपने देखा होगा कुछ लोग बहुत पतले होते हैं बट वो थोड़ा सा काम करके भी थक जाते हैं, वो ज्यादा रन नहीं कर पाते। हाउएवर जो थोड़े मोटे होंगे उनसे वो ज्यादा देर रन कर पाएंगे, राइट? सो विच मीन्स कि इट इज नॉट ओनली अबाउट कि आप क्या खा रहे हो, एक्सरसाइज कर रहे हो या नहीं, इट इज ऑल्सो अबाउट कि क्या आप सही अमाउंट में भी खाना खा रहे हो या नहीं, राइट? तो अगर आप ज्यादा खा रहे हो या कम खा रहे हो या अपनी या फिर कोई न्यूट्रिएंट नहीं ले रहे हो तो डेफिनेटली हेल्थ इज स्टिल बाउंड टू गेट अफेक्टेड, राइट? तो सिर्फ जंक पर ही सब डिपेंड नहीं करता, इस पे भी करता है कि अगर आप ग्रेन्स प्रॉपरली ले रहे हो या नहीं दिन में, आप पल्सेस प्रॉपरली ले रहे हो या नहीं दिन में, इन पे भी आपकी हेल्थ मैटर करती है, ओके? सो आई एम डन फॉर द डे। जैसे आपने कहा जो पतले होते हैं वो रनिंग नहीं लगा पाते, पर मैं बहुत पतला हूँ देखो आप, पर मैं रनिंग में बहुत तेज हूँ। I said at times हमें ये लगता है कि मोटे अनहेल्दी हैं, बट कुछ लोग जो बहुत पतले होते हैं वो रनिंग नहीं। टू फ्रेंड्स भी है, एक तो लव है और एक अभी है, वो भी मोटे हैं और वो पर भी मेरी लाइफ यही है, मैं भी उनके साथ ही रनिंग करने जाता हूँ रोज। योगा, आई एम नॉट सेइंग ऑल अगेन, आई सेड सम, है ना? अब जैसे आपके नेबर में कोई आंटी होंगी देखने में बहुत हेल्दी है बट उनकी बैक में बहुत ज्यादा पेन रहती है, तो क्या उनकी फिजिकल हेल्थ को आप कहोगे ठीक है? No, कि कोई मोटा है तो वो हमेशा ही अनहेल्दी होगा,
ओके ओके मैम, या हमेशा वो जंक खा रहा है वो इस वजह से अनहेल्दी है, वो ये भी हो सकता है कि वो खा तो न्यूट्रिशियस फूड रहा है पर वो बहुत ज्यादा खा रहा है रिक्वायरमेंट से, तब वो अनहेल्दी बन रहा है ना। तो बात यहाँ ये हो रही है कि इट इज नॉट ओनली अबाउट जंक, इट इज अबाउट क्वांटिटी ऑल्सो। ठीक है, या ग्रेट, इवन माई सन इज नेम, डोंट वरी, एंड यू ऑल्सो रन वेरी फास्ट। Right, so see you all. Have a wonderful, wonderful day and enjoy your day. Bye-bye. See you.